और ये बारिश सुबह सुबह 6 बजे तो बहुत तगड़ी हो रही थी। अब हल्की हल्की आ रही है बारिश। कैसे हो? गुड मॉर्निंग। आज हो रही है हमारे घर बारिश, ठंडा मौसम हो रहा है। वेलकम बैक न्यू ब्लॉग सारबी की मस्ती चैनल का। सारबी की मस्ती। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें। सुबह सुबह हो रही है बारिश, मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, ठंडा। आज गर्मी वाली बात नहीं है ना सारबी। रोड पे मौसम देखिए, बारिश हो रही है, चिड़िया जा रही है ऊपर उड़ती हुई। अभी तो हल्की हल्की हो रही है, तेज होएगी जब दिखाऊंगी मैं आपको। बारिश बहुत तेज हो गई है। सारबी मस्ती है ना सारबी, मजे आ रहे हैं। मुश्किल से बारिश आई है। इधर देख, सारबी नहा रही है बारिश में। देखना इधर, आप भी बारिश में नहा रहे हो। बारिश में नहा रहे हैं सारे। जा रहे हैं पापा। सारबी भी कर रही है सफाई, है ना सारबी? और यहाँ रोड पे भर गया है पानी, ये देखो। है क्या कर रही है सारबी? ये है इधर का नजारा, ब्यूटीफुल नजारा। कुछ मम्मी गए, मम्मी तू भी खा ले। मम्मी तेरा अंदर डाल क्या? बहुत तेज चलेगी। बारिश में नहाई सारबी ने, बहुत मस्ती करी है ना। नहा के तैयार होके ये ड्रेस पहनी है सारबी ने। तैयार हो गई अच्छे से ना। तो बहुत अच्छा है, ये देखो मौसम आगे बहुत तेज और जमा अंधेरा सा हो गया। जैसे रात हो जाती है वैसे मौसम हो गया। काफी तेज बारिश आ गई है ना सारबी। चला दिया यहाँ पे आ जाते। मेरे ऊपर नहीं। मम्मी मैं वीडियो बनाने लग रही हूँ या मम्मी। और बारिश हो रही है और वो रही मम्मी अरिवानी, वो नहा रही है। ये रहा मौसम, बारिश आ रही है, पापा भी आ रहे हैं अभी। ये देखो कितना अच्छा मौसम हो रहा है आज। और चल ठंड पड़ रही है। आज ये दोनों नहा रही, मम्मी और ये नहा रही हूँ। ये नहा रही थी इसलिए अम्मी नहा रहे। ये देखो यहाँ पूरा पानी पानी भर गया है। यहाँ ये नलका कर दिया है। उधर बैठ, जरा जरा अरे इधर तू बैठ ना। ऐसे चलना, देख थोड़ा थोड़ा आगे आगे, ऐसे ऐसे चलेंगे। लगे ये मस्ती कर रहे हैं। बनाई थी चाय मट्ठी। बारिश बंद हो गई है, धूप निकली थी अभी से थोड़ा सा पानी। ये सारबी नहाई है 2 बारी आज और वो अंश आ गया एक बारी। वो देखो कितने छाने। फिर मैं बता दिया इसलिए अंशु इसने मार दिया फिर पहले ही ने। दूर दूर